Okay, so welcome back to the channel from a new place. So I'm not at my home right now, and so it's been so long I haven't uploaded any video on my channel. I guess it's around 40 days. I have my train to hometown tonight at 12 and it's around 6:17, so I wasted my entire day. So I could have shot this video in the daylight, but anyways, the reason why I am making this video is also not clear to me. I don't know what I will be speaking ahead in this video. It's more about a life update, but I haven't tried that thing earlier on my channel. I'm not a lifestyle blogger as of now. So the major update is that I have completed half of my engineering. My exams are over, and also I think I have probably ended my hostel life. So the place behind me is a flat in Greater Noida, and we have shifted from hostel to flat. This is my room. So this is not a room tour or a flat tour video because it's kind of mess as of now. I have to arrange a lot of things in this room, and I will be giving my flat tour or room tour probably when I will return from my hometown. By the way, these were the notes of my fourth semester of engineering, and the title of this video is not decided yet. Don't know what I will be shooting ahead. This could be a video where I will be sharing my experience with hostels, and I will be guiding you if you are looking for flats in Greater Noida. This could be a perfect theme for this video. So I think I will continue this video with the title Flats in Greater Noida and my experience. It's already 6:25. I have to leave Greater Noida by 9 PM, so I think I will continue this video from my home because I have to pack my bags. In 6 hours I have my train. So yeah, packing is going on, and I tried doing something creative today, so I don't know why I have made these things. So I have to carry these tiny little pages with me. Everyone, welcome back to the channel. So let's continue this video. So right now I'm at my home. This video is especially on students ke liye hai jo flats and apartment dhoond rahe hain Greater Noida mein. So before starting this video, let me clear one thing ki if you are a fresher aur aap is saal admission lene wale ho, so this video is not going to be beneficial for you, especially for this year. Aap is video ko dekh sakte ho, ye aapke second year, third year ke baad kaam aane wala hai. But as of now, for first year, it's recommended to stay inside hostels, kyunki जब आप फर्स्ट ईयर में आते हो तो आपको अपने एकेडमिक्स के साथ साथ बहुत सारी चीजें और भी मैनेज करनी होती, और इसमें अगर आप फ्लैट लेते हो तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी और जिसका एडवर्स इफेक्ट आपके एकेडमिक्स पर भी पड़ सकता है. तो ये वीडियो उन्हीं के लिए जो ऑलमोस्ट एक साल या दो साल से ग्रेटर नोएडा में रह रहे हैं इन हॉस्टल्स एंड पीजीज. नाउ दे वांट टू स्विच इनटू फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स. वीडियो में आपको चार पांच चीजों के बारे में डिटेल में इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है. पहला है लोकेशन का, भी कौन कौन से सेक्टर्स में, कौन कौन से एरियाज में फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स स्टूडेंट्स को मिलते हैं और वो आपके कॉलेज से कितना दूर होंगे. दूसरा आपको मिलने वाला है क्या प्रोसीजर होता है, क्या ब्रोकर का इसमें क्या रोल होता है, ब्रोकर के थ्रू लेना सही रहता है या नहीं, या ब्रोकरेज चार्ज क्या रहता है. थर्ड होगा टाइप्स ऑफ स्टूडेंट अकोमोडेशन, कितने तरह के होते हैं, लाइक सेमी फर्निश्ड, फर्निश्ड या फिर अनफर्निश्ड भी अपार्टमेंट्स होते हैं, फ्लैट्स होते हैं, और कुछ इंडिपेंडेंट होते हैं, कुछ ओनर के साथ होते हैं. इससे रिलेटेड सारे कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएंगे. देन आप कुछ फ्लैट एसेंशियल्स के भी बारे में डिस्कस करूंगा कि अगर आप फ्लैट में शिफ्ट हो रहे हो तो आपको फर्स्ट मंथ में कौन कौन सी चीज़ों को आपको अरेंज करना होगा. एंड इन द लास्ट आई विल बी शेयरिंग माय पर्सनल एक्सपीरियंस बिकॉज आई हैव रिसेंटली शिफ्टेड फ्रॉम हॉस्टल टू फ्लैट. स्टार्टिंग विद द फर्स्ट थिंग विच इज लोकेशन टू ग्रेटर नोएडा में. अगर कॉलेजेस की बात की जाए तो मैं इसको टू पार्ट में डिवाइड करूंगा. द फर्स्ट वन इज नॉलेज पार्क. कुछ कॉलेज नॉलेज पार्क में है और कुछ यूनिवर्सिटीज लाइक गुलगुटिया यूनिवर्सिटीज, गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटीज एंड NIU ये यहाँ से 12-13 किलोमीटर दूर है. तो दोनों के लिए लोकेशन डिफरेंट होगा. फ्लैट्स एंड पीजीज के लिए दोनों के लिए लोकेशन डिफरेंट होगा. सो इफ यू हैव टेकन एडमिशन इन टू एनी कॉलेज ऑफ नॉलेज पार्क लाइक जेल बजाज, शारदा, NIT, ITS, लॉयड, KCC, IMT और भी बहुत सारे कॉलेज लाइक GNIIT. सो लिस्ट कंप्लीट लिस्ट मैं डिस्प्ले कर दूंगा. अगर आप इनमें से किसी भी कॉलेज में एडमिशन लियो सो नियरेस्ट सेक्टर आपके लिए होंगे फॉर फ्लैट्स 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 एंड देन 1.
और अगर आपने इन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लिया है तो आपको 7 to 8 किलोमीटर्स की दूरी पर तो आपको मिलने वाला है कुछ अपार्टमेंट्स हैं लाइक पूर्वांचल टेक्नो सिटी एंड वी हैव निम्बस अपार्टमेंट्स, तो इसमें आप स्टूडेंट को फ्लैट मिलता है बट इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं जो कि मैं डिस्कस करने वाला हूँ आगे। सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द लोकेशन की अगर आपने नॉलेज पार्क के किसी भी कॉलेज में एडमिशन लिया है तो आपके कॉलेज से सबसे नियरेस्ट लोकेलिटी क्या होगी जहाँ पर आपको फ्लैट मिल जाए। अगर आपने गलगोटिया कॉलेज में एडमिशन लिया है सो आई सजेस्ट कि आप परी चौक की तरफ भी देख सकते हो। परी चौक की तरफ कुछ अपार्टमेंट्स भी अवेलेबल हैं जहाँ पर स्टूडेंट्स को मिलता है बट वहाँ पर आप बिना ब्रोकर के बहुत ही कम चांस है कि आपको मिल सके। देन उसके अलावा कुछ वहाँ पर कॉलोनीज हैं लाइक सिल्वर ओक कॉलोनी एंड कुछ कॉलोनीज है सिविल सर्वेंट IAS कॉलोनी, इस तरह की कुछ कॉलोनीज हैं उसमें भी फ्लैट्स मिल जाते हैं स्टूडेंट्स को, तो आप उस तरफ भी चेकआउट कर सकते हो कि अगर आप गलगोटिया कॉलेज से हो तो आपके लिए परी चौक के आसपास के एरिया थोड़ा ज़्यादा क्लोज पड़ेगा कॉलेज के। देन आप गलगोटिया कॉलेज के अलावा किसी अदर कॉलेज के हो लाइक जेल बाजार शारदा ITS NIT तो आपके लिए कुछ सेक्टर्स लाइक Beta 1, Beta 2, Gamma 1, Gamma 2 और यहाँ पे नहीं मिलता है तो Alpha 1, Alpha 2 तो आपके लिए एक सुटेबल लोकेशन पर सिचुएटेड है। तो अगर बात डिस्टेंस वाइज की जाए तो नॉलेज पार्क से 3 किलोमीटर की रेडियस में जो सेक्टर्स आते हैं वो हैं Beta 1, Beta 2, Gamma 1 एंड Gamma 2। देन 4 to 5 किलोमीटर के रेडियस में जो सेक्टर्स आते हैं वो है Alpha 1 एंड Alpha 2 और 6 to 6.5 किलोमीटर की रेडियस में जो सेक्टर आता है वो है Delta 1। अब इन सेक्टर्स में आपको सारी फैसिलिटीज मिलती हैं क्योंकि ये रेजिडेंशियल सेक्टर्स हैं, यहाँ पर आपको प्रॉपर फ्लैट मिलता है, देन यहाँ इनके प्रॉपर मार्केट्स भी होते हैं। और जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि नॉलेज पार्क में कुछ भी नहीं है एक्सेप्ट कॉलेज हॉस्टल्स एंड सम कैफेज एंड रेस्टोरेंट, इसके अलावा आपको नॉलेज पार्क में कुछ भी नहीं मिलता। तो इन सेक्टर्स की अगर बात की जाए तो इन सेक्टर्स में सब कुछ मिलने वाला है आपको। लाइक इफ यू टॉक अबाउट Beta 1 एंड Gamma 1 तो Gamma 1 और Beta 1 जो सेक्टर्स हैं ये जगत फार्म मार्केट के बहुत ही क्लोजली लोकेटेड हैं और गामा वन का भी अपना एक छोटा सा कॉमर्शियल एरिया है एंड और बीटा वन में भी एक प्रॉपर मार्केट है बीटा प्लाजा। और जो बीटा और गामा के सेक्टर्स हैं Beta 1, Beta 2, Gamma 1, Gamma 2 ये रामपुर मार्केट से भी काफ़ी क्लोज में है। आपको कुछ भी अरेंजमेंट आपको करना हो लाइक वेजिटेबल्स का जनरल स्टोर आइटम्स का तो इसके लिए आपको ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं। इफ़ यू टॉक अबाउट Alpha 1 एंड Alpha 2 तो Alpha 1, Alpha 2 भी काफ़ी अच्छे सेक्टर्स है। Alpha 1 में आपको मेट्रो स्टेशन भी मिलता है और Alpha 1 का एक कमर्शियल बेल्ट भी है, बहुत सारी आपको शॉप्स मिलने वाली हैं। लाइक Alpha 2 भी एक काफ़ी अच्छा मार्केट है, Alpha 2 में एक मेन मार्केट भी है जहाँ पे काफ़ी सारी शॉप्स है। तो आपको इन चारों सेक्टर्स जो मैंने बताया यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो लोकेशन वाइज तो मैंने बता ही दिया गामा एंड बीटा सेक्टर्स जो है ये 3 किलोमीटर के रेडियस में आते हैं एंड Alpha 1 एंड Alpha 2 ये 4 to 5 किलोमीटर के रेडियस में आते हैं फ्रॉम नॉलेज पार्क। देन Delta 1 भी है, यहाँ भी स्टूडेंट्स के लिए फ्लैट मिलते हैं बट ये 6 to 6.5 किलोमीटर की दूरी पर हो जाते हैं। अगर बात की जाए ट्रांसपोर्टेशन की तो अगर आप जब इन सेक्टर्स में रहते हो तो आपको अपना ट्रांसपोर्टेशन खुद से मैनेज करना होता है। तो इफ़ यू टॉक अबाउट ऑटो तो ऑटो वालों का ऑन एन एवरेज फेयर जो होता है ये 20 रुपीज़ होता है, चाहे आप बीटा से बात करो या गामा से बात करो या अल्फा से बात करो। अगर आप जेल बजाज कॉलेज तक की बात करो या शारदा तक की तो 20 रुपये लगता है आपका सुबह के टाइम या इवनिंग के टाइम जब भी आप रिटर्न करते हो, तो वन वे का फेयर 20 रुपीज़ के अप्रॉक्स ही रहता है और कोई इशू नहीं होती, ऑटो वाले आपको हमेशा मिल जाते हैं। तो टॉकिंग अबाउट Delta 1 तो Delta 1 थोड़ा सा दूर पड़ता है और यहाँ पर मेट्रो स्टेशन भी है बट मेट्रो स्टेशन से आपको सिर्फ नॉलेज पार्क 2 तक की कनेक्टिविटी मिलेगी जो कि गलगोटिया कॉलेज के पास में है। अगर आप ऑटो से आते हो तो 20 to 30 रुपीज़ आपका लग सकता है Delta 1 से आने में। ये सारे सेक्टर्स उनके लिए जिनका कॉलेज नॉलेज पार्क में है। ना उफ यू हैव टेकन एडमिशन इनटू गलगोटिया यूनिवर्सिटी NIU और गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी देन आपके लिए कुछ अपार्टमेंट्स हैं जो कि आपके यूनिवर्सिटी से 4 to 5 किलोमीटर के रेडियस में लोकेटेड है एंड दे आर पूर्वांचल सिटी टेक्नो सिटी निम्बस अपार्टमेंट्स और कुछ सेक्टर्स लाइक चाई एंड पाई, ये सारे सेक्टर्स हैं। तो डिफरेंस क्या होता है फ्लैट एंड अपार्टमेंट में कि अपार्टमेंट्स जो होते हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है लाइक वहाँ पर 15 to 20 floors की बिल्डिंग होती है, फैमिलीज भी रहते हैं बैचलर्स भी रहते हैं। और अगर आप फ्लैट की बात करते हो तो फ्लैट में जनरली 2 to 3 floors के होते हैं और कभी कभार वो इंडिपेंडेंट होते हैं मतलब तीनों फ्लोर पे सिर्फ बैचलर्स या फिर टेनेंट रहते हैं, कभी कभार वो ओनर के साथ भी मिलता है लाइक ग्राउंड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर पे ओनर रहता है और बाकी जो फ्लोर वैकेंट रहता है उसमें आपको दे देते हैं। सो नाउ अब अगर बात कीजिए अपार्टमेंट्स की तो मैंने आपको लोकेशंस तो बताई दी है। अपार्टमेंट्स में हमें कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं जो कि मैंने लिस्ट आउट किया है और ये मैं किस बेसिस पे लिस्ट आउट किया हूँ तो मेरे कुछ फ्रेंड्स भी रहते हैं अपार्टमेंट्स में उनसे पूछकर और मैं रिसेंटली 2-3 बार विजिट भी कर चुका हूँ इन अपार्टमेंट्स में तो मुझे कुछ ड्रॉबैक्स भी दिखा है। सबसे पहले ड्रॉबैक अपार्टमेंट में रहने का होता है कि यहाँ की रेंट जनरली हाई रहती है, आपको 3 BHK अनफर्निश्ड 20 to 25K में मिलता है जबकि आप अगर बीटा गामा सेक्टर्स में देखते हो तो आपको ये ऑलमोस्ट अनफर्निश्ड की बात की जाए तो 10 to 12K में मिल जाता है 3 BHK की अगर 3 BHK की बात की जाए। दूसरा होता है कि जो अपार्टमेंट्स होते हैं लाइक जो मैंने बताया वीडियो में, ये आपके यूनिवर्सिटी और कॉलेज से दूर रहेंगे अप्रॉक्स 6 to 7 किलोमीटर्स तो होंगे ही। तीसरा ड्रॉबैक है कि यहाँ पर ऑटो वाले फेयर भी ज़्यादा चार्ज करते हैं। जो चौथा ड्रॉबैक है वो है ट्रांसपोर्टेशन का, कॉलेज टाइम में तो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट
फैसिलिटी मिल जाती है, ऑटोस मिल जाती है, बट रात के 8-9 बजे के बाद आपको प्रॉब्लम हो सकती है ऑटो लेने में। फिर एक जो प्रॉब्लम है जो कि मैंने रिसेंटली फेस किया था जब मैं गया था निम्बस, टेक्नो और पूर्वांचल में इंक्वायरी करने के बैचलर्स को फ्लैट मिलता है कि नहीं, तो ऑलमोस्ट सब में एक वेलकम फी लगता है 10,000 रुपीज़ का, जो कि गार्ड चार्ज करते हैं और ब्रोकर चार्ज करते हैं ऐसे मिलके। ब्रोकर चार्ज तो आपको हर जगह देना पड़ेगा, चाहे आप फ्लैट लो या अपार्टमेंट लो, अगर आप किसी ब्रोकर के थ्रू ले रहे हो तो वो तो आपको देना ही पड़ेगा। बट जनरली इन अपार्टमेंट में ब्रोकरेज चार्ज भी ज़्यादा रहता है, प्लस इसके साथ आपको एक वेलकम फी जो कि अप्रॉक्स 10,000 या कहीं की 15,000 भी होता है आपको देना पड़ता है। परफेक्ट ड्रॉबैक जो है वो है यहाँ पे हाई मेंटेनेंस कॉस्ट की, आपको पर मंथ कुछ अमाउंट ऐसा मेंटेनेंस रेंट के साथ देना होता है, जो कि रीजनेबल भी है कि अगर आप सोसाइटी में अपार्टमेंट में रह रहे हो तो बहुत सारी चीज़ें कॉमन तरीके से मेंटेन की जाती है, इसका आपको चार्ज देना पड़ेगा। हाई ब्रोकरेज चार्ज तो मैंने बता ही दिया था ऑलरेडी, यहाँ पर लगता है फ्लैट से ज़्यादा अपार्टमेंट में लगता है ब्रोकरेज। जो एक पॉइंट मुझे बहुत बेकार लगा कि हर गेस्ट एंट्री के लिए, लाइक अगर आप फ्लैट में रहते हो, आपका कोई फ्रेंड या गेस्ट कोई भी आता है, तो आपको उनकी एंट्री के लिए या तो गार्ड से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा या फिर गेट तक आना पड़ेगा, देन उनको वेरीफाई करा के आप एंट्री ले सकते हो। नाउ अगर ये ड्रॉबैक्स आप देखे हो तो इसका सॉल्यूशन क्या है, तो सॉल्यूशन ये है कि आपको उन सारी चीज़ों को मैनेज करना पड़ेगा, एल्स यू शुड टेक अ फ्लैट इंस्टेड ऑफ अ अपार्टमेंट और लिविंग इन अ सोसाइटी। अब बात की जाए कितने टाइप के फ्लैट मिलते हैं, तो फ्लैट भी दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं इंडिपेंडेंट और एक होते हैं विद ओनर। और इंडिपेंडेंट विद ओनर फ्लैट जो होते हैं ये आपको फर्निश्ड और सेमी फर्निश्ड कैटेगरी में मिलते हैं। आपको जो अनफर्निश्ड फ्लैट्स होते हैं ये मोस्टली अपार्टमेंट में देखने को मिलते हैं, लाइक मेंबर्स सोसाइटी में मिल जाए आपको देखने को। तो अनफर्निश्ड में क्या होता है कि आपको बस रूम मिलता है, किचन मिलता है, आपको बेड टेबल सब कुछ उससे अरेंज करना होता है। देन अगर बात की जाए फर्निश्ड फ्लैट्स की, तो फर्निश्ड फ्लैट्स आपको मोस्टली अल्फा 2 में, डेल्टा 1 में, इन सारे सेक्टर्स में मिलते हैं। तो फर्निश्ड फ्लैट में क्या आपको बेड टेबल, चेयर, अलमीरा, फैन, कूलर या एसी का ऑप्शन रहता है, लाइट्स भी रहते हैं, और कहीं कहीं फर्निश्ड फ्लैट में आपको गैस की पाइपलाइन भी मिल जाती है, देन आरओ भी लगा रहता है, वॉशिंग मशीन, फ्रिज भी मिलता है। तो ये सारी बेसिक चीज़ें आपको फर्निश्ड फ्लैट में मिल जाती हैं। और इनकी अगर ऑन एन एवरेज जनरल रेंट की बात की जाए तो इनका रेंट इस समय 15-20 चल रहा है। और अगर बात की जाए सेमी फर्निश्ड फ्लैट की, तो ये आपको बीटा एंड गामा सेक्टर्स में ज़्यादा देखने को मिलेगा, और ये भी 2 BHK 3 BHK ऑप्शंस में आता है। 1 BHK फ्लैट्स बहुत ही कम है, ये बहुत रेयर है, अगर आप 1 BHK ढूंढ रहे हो तो मिलना बहुत रेयर है। सो आई सजेस्ट कि अगर आपको एक अपना पर्सनल रूम चाहिए तो आप कोई पार्टनर रूम लो, फ्लैट पार्टनर 2 BHK लेकर दो लोग उसमें रहना। ये सारे आपको मिलने वाले हैं बीटा एंड गामा सेक्टर्स में। और इसमें सेमी फर्निश में आपको बेड मिलता है, देन आपको फैन, लाइट मिल सकते हैं, कभी कभार बेड भी नहीं मिलता, जैसे हमारे वाले फ्लैट में था कि बेड भी नहीं मिला। ये 3 कैटेगरी होगी, अनफर्निश्ड, सेमी फर्निश्ड एंड फुली फर्निश्ड। अब बात की जाए ब्रोकर्स के यहाँ पे क्या रोल है, तो आपके पास 2 ऑप्शन है फ्लैट लेने का। आप हर सोसाइटी में, हर कॉलोनी में, हर लोकेलिटी में खुद जाकर विजिट करिए और वहाँ पता लगाइए कौन से फ्लैट खाली है, कौन से फ्लैट नहीं है। लेकिन अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है तो यू कैन कॉन्टैक्ट ब्रोकर्स। अब ब्रोकर्स के नंबर मिलने बहुत ही आसान होते हैं, पोस्टर्स लगे रहते हैं ब्रोकर्स के, या फिर आपको हर जगह पोस्टर्स लगे रहते हैं, तो आप कहीं से ब्रोकर का नंबर निकाल सकते हैं और ब्रोकर आपको बुलाता है, देन आपको विजिट कराता है फ्लैट। और अगर आपको फ्लैट पसंद होता है देन आप उसकी बुकिंग करा लेते हैं कुछ टोकन अमाउंट देकर। अब ब्रोकरेज की बात की जाए ग्रेटर नोएडा में, तो जनरली यहाँ पर ब्रोकरेज 50% का चलता है। मीन्स अगर आपने 12,000 का कोई एक 2 BHK फ्लैट बुक किया तो आपको 12,000 तो रेंट तो देना पड़ेगा ओनर को, साथ ही में आपको 6,000 रुपीज़, विच इज 50% ऑफ द रेंट, आपको ब्रोकर को देना पड़ेगा एज अ ब्रोकरेज अमाउंट। सिमिलरली अगर आपने 20K का फ्लैट बुक किया तो आपको 10,000 ब्रोकर को देना पड़ेगा। अब ये अमाउंट इससे कम या ज्यादा भी हो सकता है, बट ऑन एन एवरेज यहाँ पर 50% का चलता है। और ये वन टाइम देना होता है सिर्फ फर्स्ट मंथ में, उसके बाद आपको नहीं देना होता, उसके बाद आपको सिर्फ ओनर को डायरेक्टली रेंट पे करना होता है। अगर आप बहुत समय से ट्राई कर रहे हो फ्लैट ढूंढने का और आपको नहीं मिल रहा है, तो आप ब्रोकर्स की भी हेल्प ले सकते हो। नाउ लेट्स टॉक अबाउट एसेंशियल्स। तो अगर आप फ्लैट ले रहे हो तो फर्स्ट मंथ में आपको बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करना होगा, क्योंकि यहाँ पर छोटी सी बड़ी चीज़ों की रिक्वायरमेंट आप ही को मैनेज करनी है। इट्स नॉट लाइक योर हॉस्टल की सब बनी बनाई आपके सामने आ जाएगी। एसेंशियल्स की सबसे पहली चीज़ जो आपको मैनेज करनी होगी वो होना चाहिए आपका गैस स्टोव, गैस कनेक्शन, पाइप एंड रेगुलेटर। अब बात की जाए कि आपको मिलने वाला कहाँ है, तो अगर आपको गैस स्टोव लेना हो तो ये आपको मिल जाएगा नियरेस्ट मार्केट में, लाइक टुगलपुर मार्केट में आपको मिल सकता है, परी चौक के पास एक मार्केट है टुगलपुर, यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और अगर बात कीजिए गैस कनेक्शन की, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अगर आपके फ्लैट में गैस की पाइपलाइन आई है तब तो अच्छी बात है, आप उसके यूजर्स के अकॉर्डिंग मंथली पे कर सकते हो। बट अगर आपके पास गैस कनेक्शन नहीं है तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ऑथराइज तरीके से गैस कनेक्शन लेना बहुत ही महंगा पड़ जाएगा और शायद स्टूडेंट को मिल भी ना पाए ग्रेटर नोएडा में। बहुत सारे अदर मेथड्स भी हैं कि स्टूडेंट को गैस कनेक्शन मिल जाते हैं, तो इसके लिए आप अपने किसी सीनियर से कॉन्टैक्ट कर सकते हो जो कि फ्लैट में रह चुके हैं, एंड दे विल सजेस्ट यू। सो नाउ गैस कनेक्शन के बाद आता है आपका कुछ अदर एसेंशियल्स लाइक बेड टेबल, अलमीरा, चेयर। तो अगर आपके फ्लैट में ये सभी चीज़ें नहीं मिलती हैं तो अगर आप इन सबको ले सकते हो, और जो मैं मार्केट सजेस्ट करूंगा इसके लिए वो टुगलपुर मार्केट है, काफी रीजनेबल प्राइस पर मिल जाता है और मैंने भी वहीं से लिया था। तो अगर आपको बेड टेबल, अलमीरा, चेयर लेना हो तो टुगलपुर मार्केट आप जा सकते हो, इस इज नियर परी चौक। थर्ड जो एसेंशियल है वो ग्रोसरीज होता है, तो ग्रोसरीज के लिए मैं जो मार्केट सजेस्ट करूंगा वो अगर आप बीटा में रहते हो या गामा में रहते हो, सो रामपुर मार्केट इज द बेस्ट ऑप्शन फॉर यू। अगर आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की बात करो तो रामपुर मार्केट में सैटरडे को
एक मार्केट लगता है लोकल मार्केट, तो वहाँ से आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल भी वो। और अगर मेरी दूसरी फेवरेट शॉपिंग डेस्टिनेशन की बात की जाए फॉर ग्रोसरीज, तो वो है विशाल मेगा मार्ट विच इज इनसाइड वुमेन्स कॉनॉट प्लेस मॉल। तो यहाँ पर भी मुझे चीज़ें काफ़ी रीजनेबल प्राइस पर मिल जाती है। देन टुगलपुर मार्केट तो है ही, जगत फार्म मार्केट भी है, बट इट्स क्वाइट एक्सपेंसिव इन माई ओपिनियन। और इसके अलावा आप बीटा वन में, बीटा वन की बीटा प्लाजा से भी आप ले सकते हो। देन अल्फा वन और अल्फा टू में तो उनका खुद का मार्केट है। इसके अलावा आपको लास्ट मोमेंट कुछ भी चाहिए तो ब्लिंकिट है, ब्लिंकिट वर्क्स परफेक्टली इन ग्रेटर नोएडा, तो ब्लिंकिट तो बेस्ट न्यूज का सबसे फेवरेट ऐप है। अब इसके अलावा एसेंशियल्स में आता है कुकिंग के कुछ यूटेंसिल्स, तो अगर आपको कुछ बर्तन चाहिए तो वो भी मैं सजेस्ट करूंगा कि आप टुगलपुर या फिर रामपुर मार्केट से ले सकते हो। यहाँ पर चीजें काफी अच्छे प्राइस पर मिल जाती हैं, तो आप मेड भी ले सकते हो कुकिंग के लिए। ऑन एन एवरेज जो मेड है वो 1000 to 1500 रुपीज पर पर्सन चार्ज करते हैं, और वो आपका सुबह या शाम, सुबह और शाम का खाना आकर अपने फ्लैट पर मंगा देते हैं। अगर बात की जाए रेंट के बारे में, तो रेंट का अगर जनरल आइडिया मैं आपको दे दूँ, तो 2 BHK जो फ्लैट है सेमी फर्निश्ड, या आपको अल्फा बीटा एंड गामा सेक्टर्स में अप्रॉक्स 10 to 12 के राउंड ऑफ में मिल सकते हैं। 3 BHK की बात की जाए तो सेमी फर्निश्ड आपको 12K to 15K के राउंड ऑफ में मिल सकते हैं। अगर फुली फर्निश्ड की बात की जाए अल्फा सेक्टर में, अल्फा वन एंड अल्फा टू में, तो आपको 15K to 18 or 20K तक भी मिल सकते हैं। अगर बात कीजिए रेंट आपको कैसे देना है, तो कोई भी ओनर फर्स्ट मंथ में आपसे रेंट प्लस सिक्योरिटी लेता है। लाइक इफ आपका रेंट 12,000 है, तो आपको फर्स्ट मंथ में उसको 12,000 अपने पहले महीने का रेंट देना होगा, प्लस 12,000 एज अ सिक्योरिटी देना होगा। अगर आपने वो फ्लैट ब्रोकर के थ्रू लिया है, तो आपको ब्रोकर को 6,000 रुपीज एज अ ब्रोकर देना होगा, जो कि आपके रेंट का 50% है। अब जो सिक्योरिटी अमाउंट होता है ये एडजस्टेबल होता है या रिफंडेबल होता है, ये आप अपने ओनर के साथ डिस्कस कर सकते हैं कि आप उसको अपने लास्ट मंथ में एडजस्ट करना चाहते हैं या फिर आप उससे रिफंड लेंगे जब आप फ्लैट उसका छोड़ रहे होंगे। और रेंट के साथ साथ आपको पर मंथ इलेक्ट्रिसिटी का बिल देना होता है, और साथ ही में वाटर का भी बिल कहीं कहीं आता है, तो ये दोनों देना होता है। इलेक्ट्रिसिटी की अगर प्राइस की बात की जाए, तो मैं जहाँ रहता हूँ ग्रेटर नोएडा में, वहाँ अभी 8.5 रुपीज पर यूनिट चल रहा है। तो फ्लैट में रहते हो तो आपको सब कुछ खुद से मैनेज करना पड़ता है, इवन यू हैव टू मैनेज योर ओन सिक्योरिटी। आपको हॉस्टल की तरह कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं मिलता है। सो आई सजेस्ट कि अगर आप 1-2 साल से ग्रेटर नोएडा में रह रहे हो तभी आप फ्लैट लेना, अगर आप फ्रेशर हो देन इट्स नॉट रिकमेंडेड टू लिव इन फ्लैट। तो मैंने फ्लैट से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन थे इस वीडियो में दे दी। अब बात आती है मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की कि फ्लैट के साथ कैसा रहा। तो मैं अभी ऑलमोस्ट 1.5 मंथ से फ्लैट में रह रहा था, तो मैंने सेकंड ईयर के बाद फ्लैट लिया ग्रेटर नोएडा में। तो फर्स्ट ईयर में रहा था कैंपस हॉस्टल में, सेकंड ईयर में रहा था एक प्राइवेट हॉस्टल में, और थर्ड ईयर में शिफ्टेड टू फ्लैट। तो फ्लैट में शिफ्ट करते ही हम लोग एग्जाम टाइम में शिफ्ट हुए, हॉस्टल से कुछ इशूज हो गया था, तो हमें एग्जाम के बीच में ही छोड़ना पड़ा अपना हॉस्टल। तो जब देन सबसे पहले हमने अरेंज किया गैस का कनेक्शन एंड गैस का स्टोव, देन धीरे धीरे हमने कुछ यूटेंसिल्स भी स्टोर कर लिए। देन उसके बाद छोटे बहुत ग्रोसरीज के सामान, कुछ ब्लैंकेट होके ऑर्डर होते थे, कुछ हमने विशाल मेगा मार्ट से लिया एंड कुछ हमने लोकल मार्केट से लिया। 7 से 10 दिन हम लोग काफी यूज टू हो गए, और उसके बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं है। 7 से 10 दिन स्टार्टिंग के 1 वीक में प्रॉब्लम आती है थोड़े बहुत, बट उसके बाद कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती, सब कुछ मैनेज हो जाता है। सो दैट वाज इट फॉर दिस वीडियो। और एक और चीज, अगर आपने फ्लैट ले रखा है एंड यू आर सर्चिंग फॉर अ फ्लैटमेंट, देन डू कमेंट बिलो दिस वीडियो। इस वीडियो की आप कमेंट कर देना कि आई एम सर्चिंग फॉर फ्लैट और मैंने इस लोकेलिटी में फ्लैट ले रखा है, मैं इस कॉलेज से हूँ, और अगर किसी को जरूरत है फ्लैट की तो ही विल डेफिनेटली कनेक्ट विद यू। तो ये काम कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे, या फिर अगर फ्लैट ढूंढ रहे हो तो यू कैन कमेंट इट डाउन, अगर किसी को मिलता है तो उसकी हेल्प कर देगा। तो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।